बताओ फ्रूटी क्या बना रही हो? ये पता नहीं क्या है। काला नमक। ये हनी शहद है। क्या बनाओगे इसका? दवा। बना के दिखाओ जरा। हनी लेंगे। चाट भी रही हो इसको? इसको थोड़ा डालेंगे स्पून पे। अच्छा, स्पून पे। हो गया। अब क्या करोगे? गिर जाएगा सब शहद। अब क्या करोगी? अब फिर गिर जाएगा, सारा शहद गिरेगा। गिर जाएगा। इस पे रखो चाकू, हटा ये डिब्बे के पास रखो। हाँ। क्या करेंगे? ये लेंगे। क्या है ये? पता नहीं क्या है। काला नमक। पाउडर जैसा है। अच्छा, पाउडर जैसा है। ये तो बहुत बढ़िया खुशबू दे रहा है। गिरा दोगी सब। उसके बाद इसको अब इस पे क्या करोगी? ऐसा नहीं डालना। इसमें थोड़ा सा लेना है। अच्छा, थोड़ा सा लेके क्या करोगी? अरे बता रहे हैं ना। बताओ बताओ। हम थोड़ा सा लेके इस पे चारों तरफ डालना है। अच्छा, इस पे चारों तरफ डालना है। ये पूरा हम लोग डाल देंगे। अच्छा, इसको डाल दोगे। काली मिर्च है क्या? पता नहीं। अब करते हैं स्पून के साथ इसको हनी के साथ मिक्स कर देंगे। अच्छा, तुम्हें खांसी आती है? यस हैं? यस उसी की दवा है? यस। अच्छा, ये ब्लैक पाइपर है। पीपल। इसको ऐसे पीपल का चूर्ण है क्या? मिक्स कर देंगे। इसका क्या इलाज है? किस चीज़ का? ये गलत ठीक लगता है। चलो ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस डॉक्टर को लाइक कर दीजिएगा।